अस्सलाम दोस्तों, मैं मोहम्मद साकिब और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल MS फॉर यू। दोस्तों, आज की ये वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाली है क्योंकि आज हमें एक दराज वालों की तरफ से पार्सल रिसीव हुआ है, एक शॉपर रिसीव हुआ है। हम उसकी आज हम अनबॉक्सिंग करने जा रहे हैं, अनशॉपिंग करने जा रहे हैं। ये ऊपर आपके सामने दराज लिखा हुआ है। अगर बैक पे चले जाएं तो ये दराज वालों की तरफ से सारी डिटेल दी गई है इस प्रोडक्ट के बारे में। ये इसकी प्राइस एक्चुअली 1550 रुपये थी। इस शॉपर को हम ओपन कर लेते हैं। तो ये आपके सामने एक सीजर से मैं इसको काटने लगा हूँ, तो आप मेरे साथ रहिएगा। ये आपके सामने जो है दराज वालों की तरफ से हमें जो रिसीव हुआ था पार्सल, हम उसको ओपन करने लगे हैं। जी दोस्तों, ये एक हमने ओपन किया, आपके सामने इस तरह का एक बॉक्स हमें मिला है। हम इसको भी ओपन कर लेंगे सीधे से। मज़ीद इसको हम कट कर लेते हैं। ये देखें जी, इससे हम इसको मज़ीद ओपन कर लेंगे। इसके अंदर क्या चीज़ है हम वो देख लेंगे। तो ये देखें दोस्तों, हमने इसको खोल लिया तो अंदर से हमें ये एक माइक नज़र आ रहा है, बोया M1। ये बोया M1 हमें जो है ना दराज वालों की तरफ से आपके सामने ओरिजिनल बोया M1 की पहचान आपके सामने QR कोड भी नज़र आ रहा है। और साइड इसकी देखें तो ये आपके सामने इसकी सारी डिटेल, इसके फीचर्स, इसकी जो स्पेसिफिकेशन है आपके सामने ये नज़र आ रही है। इसका बार कोड भी है और फ्रंट पे इसका ये QR कोड भी दिया गया है। ये आपके सामने, इसको आप स्कैन करके इसका चेक भी कर सकते हैं ये ओरिजिनल है या फेक है। तो अभी तक हमें तो यही लग रहा है कि ओरिजिनल ही है। तो चलिए इसको हम जो है ना अनबॉक्स कर लेते हैं, अंदर से जाके देखते हैं कि क्या ये वाकई ही ओरिजिनल है या दराज वालों ने हमारे साथ फ्रॉड की है। क्योंकि बहुत सारी अफवाहें फैली हुई हैं कि दराज वाले असल चीज़ नहीं भेजते होते। ये देखें, हमने ये ब्लैक से कुछ नज़र आ रहा है। ये देखें, बहुत ही आला आपके सामने ये बॉक्स खाली है। तो इसको देखें, ये उन्होंने गाइड दी हुई है कि हम किस तरह से टेक्निकली इसको यूज़ कर सकते हैं। उन्होंने कंप्लीट इसमें डिटेल बताई हुई है। इसके साइड पे रख लें। और ये देखें, उन्होंने बहुत ही ज़बरदस्त किस्म का बोया की तरफ से हमें पाउच मिला है, उन्होंने दिया है। तो इसको हम अंदर से देखते हैं कि इसके अंदर क्या चीज़ है। तो डेफिनेटली माइक ही होगा, लेकिन हम फिर भी देख लेते हैं। ये देखें जी, बोया बहुत ही औसम, बहुत ही आला लग रहा है कि वाकई ये ओरिजिनल ही है। ये आपके सामने बोया लिखा हुआ है, इसके नीचे ये बटन है कैमरा और नीचे मोबाइल फ़ोन, स्मार्टफोन के लिए, या ऑफ कर लें। साथ में ये हम दोबारा उस बॉक्स में से पाउच में से देख लेते हैं और क्या चीज़ें हमें मिली हैं। तो ये आपके सामने ये देखें जी, हम इसको देख लेते हैं। ये क्लिप है, इसको लगा के हम अपनी शर्ट के ऊपर या अपने कमीज़ के ऊपर कहीं पे भी हम उस माइक को फिक्स कर सकते हैं। तो ये कंप्लीट मेटल का है, सिवाय नीचे जहाँ पे उसने फिक्स होना है वो प्लास्टिक है। और ये देखें, ये हमें दो चीज़ें मिली हैं। एक जैक है जो कि एक बड़े कैमरे के लिए यूज़ होगा। तो इसके अलावा ये माइक के ऊपर लगेगा एक बफ है, जिससे आवाज़ की क्वालिटी मज़ीद सेट हो जाती है। ये देखें दोस्तों, इसको हम खोल लेते हैं अंदर कि इसके अंदर क्या सिस्टम है, बैटरी लगती है, क्या होता है। ये देखें, हमने इसको ओपन कर लिया। इसके अंदर ये देखें तो इसके अंदर एक सेल की स्पेस है। तो हम देखते हैं कि क्या हमारे पास बैटरी सेल है। ये देखें, ये हमारे पास एक बैटरी सेल है, ये भी इधर बॉक्स से ही निकला है। तो इसको हम यहाँ से निकाल के उसी में डाल के चेक कर लेते हैं कि क्या बोया M1 चलता भी है या नहीं। तो हमने उसका शॉपर कट कर लिया और ये देखिए ये सेल है जी,
LR44, ये इसके साथ ही हमें मिला है और ये LR44 आप याद रखें। और ये आपके सामने अब पता नहीं किस तरह से डलता होगा, ये ऐसे डलेगा या दूसरी साइड, हाँ ये ऐसे ही डलेगा। चलिए इसको थोड़ा सा मज़ीद प्रेस करके हम डाल लेते हैं। ये आपके सामने हमने इसको डाल लिया और इसको हम दोबारा से बंद कर लेंगे, बंद कर लेते हैं और देखते हैं कि क्या इसको वाकई ये चलता भी है या नहीं। ये देखें दोस्तों, ये ऊपर कैमरे का ऑप्शन है, कैमरा के साथ अगर यूज़ करते हैं नीचे ऑफ या अपना स्मार्टफोन के लिए हम यूज़ कर सकते हैं। इसके ऊपर ये हम वो जो माइक के ऊपर ये बफ होता है या जो भी होता है इसको हम लगा लेंगे ताकि आवाज़ की क्वालिटी जो है ना मज़ीद बेहतर से बेहतर रहे। तो इसके अलावा बहुत ही ज़बरदस्त नज़र आ रहा है। तो हम क्लिप लेकर उसको भी नीचे फिक्स कर देंगे जहाँ पे उसने उसकी स्पेस है, यहाँ पे नहीं, इसको हम इधर फिक्स कर लेंगे। ये देखें दोस्तों, ये आपके सामने इसको हम फिक्स कर लिया। इसको हम कहीं भी किसी भी जगह पर हम लगा सकते हैं, अपनी शर्ट के ऊपर, अपनी कमीज़ कॉलर के ऊपर या कहीं भी लगा सकते हैं जहाँ पे हमें ज़रूरत होगी। हम अपने मोबाइल में इसको लगा के चेक भी कर सकते हैं कि क्या वाकई ये इसकी आवाज़, इसकी रिकॉर्डिंग नॉइस रिमूव करता है या नहीं। तो हम इसको ओपन कर लेते हैं। जी तार आपके सामने, ये 20 फीट की तार है जी, बहुत ही काफ़ी है। आई थिंक 20 फीट, हम कहीं पे भी किसी भी किस्म की रिकॉर्डिंग कर रहे हैं तो 20 फीट में आई थिंक बहुत ही ज़्यादा होती है। तो हमने मोबाइल में लगा के हम इसकी रिकॉर्डिंग करके चेक कर लेते हैं। यहाँ से हम इसको ऑन कर लेंगे। तो दोस्तों अभी मैं आपके सामने इसी माइक बोया M1 के ज़रिए ही रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ। ये देखें, ये आपके सामने मैंने बोया M1 का बॉक्स आपके दिखा रहा हूँ। तो इसी बोया M1 की रिकॉर्डिंग से आप मेरी ये आवाज़ सुन रहे हैं। उम्मीद है आप लोगों को मेरी ये आवाज़ बिल्कुल क्लियर आ रही होगी, क्योंकि इससे मुझे वाकई ही लग रहा है कि इससे नॉइस रिडक्शन वाकई ही होती है। नॉइस इसमें बिल्कुल ही नहीं आ रही। और दोस्तों अगर आज की ये वीडियो आपको पसंद आई है तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़।